नमस्कार दोस्तों, आज हम आपसे एक ज़रूरी बात करने आए हैं। जैसे आप सबको मालूम होगा कि पंजाब सहित अन्य कई राज्यों में बाढ़ जैसे हालात बने हुए हैं, तो इस वजह से वहाँ पर लोगों का रोज़गार और खाने पीने से भी संबंधित परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। तो हम सब मिलकर उन्हें राशन, कपड़ा इत्यादि दवाइयों जैसी ज़रूरी सामान उनको मुहैया करवा सकते हैं। अपनी तरफ से जितना हो सके उतनी मदद ज़रूर करें। एक छोटी सी मदद बड़ी उम्मीद। हेल्प करो।